हेलो फ्रेंड्स, रोहित पेट केयर डॉग चैनल में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो आप वीडियो को देख रहे हैं, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और घंटा बटन भी दबा दीजिए। और ये आज आपके सामने बेस्ट क्वालिटी का लेब्राडोर का मेल है, जिसको आप देख पा रहे होंगे। हेड फेस वगैरह सब कंप्लीट देख लीजिए, प्योर रहेगा। कोई भी चीज़ आप विश्वास करके लेंगे तो विश्वासपूर्ण मिलेगी। ये देखिए, अभी बच्चा थोड़ा घबराया हुआ है क्योंकि उठाने में जो होता है पेट पे थोड़ा वजन पड़ता है इनके। छोटा बच्चा होता है तो एक्टिविटी में थोड़ा देर लगती है आने में। ये प्योर क्वालिटी का बच्चा है। और आपको जो भी डॉग चाहिए हमारे नंबर पर व्हाट्सएप करें, इसी नंबर पर। और भैया जो भी चीज़ लेनी है बस उसी का ही पूछे, ताकि मैं भी आपको रिप्लाई दे सकूं। कुछ लोग होते हैं जो 10 क्वालिटी पूछते रहते हैं। 10 क्वालिटी का मैं कहाँ तक आप लोगों को बता पाऊँगा। जो भी आपको लेना है, हाँ, उसकी पूरी जानकारी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। कुछ लोग होते हैं 7-8 ब्रीड मांगते हैं। 7-8 ब्रीड के लिए मेरे पास टाइम नहीं हो पाता है। कुछ लोग और भी मांगते रहते हैं, इसलिए आप लोगों को मैं पूरी डिटेल नहीं दे पाता हूँ, या कुछ लोग का रिप्लाई भी नहीं दे पाता हूँ। तो आपको जो भी चाहिए बिल्कुल विश्वासपूर्ण लीजिए, आपको सारी ब्रीड मिलेगी। जो भी आपको चाहिए सस्ता रेट मिलेगा, अच्छी क्वालिटी मिलेगी। देखिए, रेट आप लोग बोलते हैं सस्ता बोल देता है, तो सस्ता का मतलब ये नहीं होता। बिल्कुल मैं आपको 1-2 हज़ार रुपये में लेब्राडोर दे दूंगा। हाँ, इतना है, आप कहीं और से लेंगे उसके यहाँ पे आप ट्राई कर लीजिए, और वो क्वालिटी आप मेरे को दिखा सकते हैं, उससे आपको कम से कम रेट में आपको दूंगा। और क्वालिटी की पूरी गारंटी रहेगी, चाहे आप भारत के किसी भी कोने में हो वहीं पर आपको मिलेगा। और थैंक यू सो मच। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा बटन भी दबा दीजिए, जिससे मेरी वीडियो जैसे ही मैं यूट्यूब पे अपलोड करूँगा एकदम आप पे पहुँच जाए और आप वीडियो देख सकते हैं। आपको सारी चीज़ मिलेगी, जो भी क्वालिटी चाहिए आपको सदैव मिलेगी। अपने छोटे भाई के साथ सपोर्ट बनाए रखें। और जो लोग डिसलाइक करते हैं वो अपना कृपया करके, यही नंबर है कॉलिंग पे, नीचे डिस्प्ले में शो हो रहा होगा और नीचे डिस्क्रिप्शन और टाइटल में भी शो होगा। तो आप मेरे को डिसलाइक करने की थोड़ी वजह बता दीजिए, क्यों डिसलाइक करते हैं मेरी वीडियो को, या आप मेरे जैसा काम करते हैं। वो लोग हैं जो मेरे जैसा काम करते हैं, लेब्राडोर डॉग बेचते हैं या पेट शॉप चलाते हैं, उनका एक डिसलाइक तो बनता है। थैंक यू सो मच। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।